दिखा रहे हैं। तो इसको मीटर पहले साइड कीजिए, उसके बाद आपको फिर दिखा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले इसको हम फटाफट एक फ्यूज बनाते हैं। फ्यूज देखिए, फ्यूज बनाने के बाद जो है आपको आगे हम दिखाएंगे कि फ्यूज बनाने के बाद जो है कि मेरा प्रक्रिया ढंग से हो रहा है या नहीं हो रहा है, या लाइन जा रहा है या नहीं जा रहा है। तो सबसे पहले एक फ्यूज को हम अपना तरीका से बना लिए। और देखिए ये फ्यूज, यहाँ जैक है, लाइन का जैक है दोस्तों, ये लाइन का जैक है। तो सबसे पहले लाइन का जैक है, तो सबसे पहले लाइन का एक पॉइंट में फ्यूज होता है। तो ये फ्यूज को सबसे पहले आप फ्यूज को कांटेक्ट कीजिए। चलिए ये फ्यूज यहाँ जोड़ दिए, उसके बाद इसका एक पॉइंट यहाँ जोड़ दिए। तो मेरा लाइन का सर्किट है पासिंग हो गया। तो ये मेरा फ्यूज जुड़ गया। अब इसको सबसे पहले फ्यूज को कट करते हैं।